कभी कभी मन करता है कहीं दूर भाग जाऊं, किसी नए शहर में नई पहचान के साथ। ऐसा लगता है किसी रेस में दौड़ रही थी और अब थक चुकी हूं। कुछ खो गया है मुझ में जिसे ढूंढ रही हूं। बस भाग जाऊं इस भीड़ से इतना दूर कि खुद से मुलाकात हो जाए और मिल जाऊं अपने आप से तो एक नई शुरुआत हो जाए। पहले भी मैं तुमसे